नमस्कार, योग निरोग में आपका स्वागत है। मैं हूं पराक्रम सिंह शेखावत। दिन की शुरुआत योग से हो तो हम निरोग और स्वस्थ रह सकते हैं। तो योग निरोग लेकर हाजिर हैं हम अपने तमाम सारे दर्शकों के लिए। और योग निरोग में आज बात खर्राटे की। खर्राटे एक ऐसी समस्या जिससे हर आम इंसान दो चार होता है। पति अपनी पत्नी से परेशान होता है तो पत्नी अपने पति से परेशान होती है। तो कई बार हम सफ़र में लोगों के खर्राटों की वजह से परेशान होते हैं। तो योग के माध्यम से खर्राटों का क्या समाधान है, इस समस्या से हम कैसे निजात पा सकते हैं, इस कार्यक्रम में आज हम चर्चा करेंगे। और इस चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं भारतीय योग संस्थान के महामंत्री देशराज गुप्ता। देशराज जी, बहुत बहुत स्वागत आपका इस खास कार्यक्रम में। खर्राटे एक ऐसी समस्या देशराज जी जिससे व्यक्तिगत रूप से मैं खुद इसको भुगत चुका हूं। आप पीड़ित रहे हैं? जी बिल्कुल। तो इस समस्या, सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगा और दर्शकों के लिहाज से भी, कि इसके लक्षण क्या हैं, इसके कारण क्या हैं, और ये बीमारी हर इंसान को हो सकती है। तो ये इसके होने का कारण क्या है, ये क्यों होती है? देखिए, खर्राटे का जो दोष शरीर में आता है, सामान्यतः ये बढ़ती हुई आयु का दोष है। और जब मुख्य श्वसन मार्ग किसी का संकीर्ण हो जाता है, तंग हो जाता है या छोटा हो जाता है सोते समय, तो जब वह श्वास लेता है तो तंग होने की वजह से श्वसन मार्ग के आसपास के तंतुओं से हवा टकराती हुई अंदर जाती है। उससे जो कंपन पैदा होता है, उस कंपन की जो आवाज़ आती है उसे खर्राटा कहते हैं। ठीक है। जब व्यक्ति खर्राटे लेता है तो उस समय कई बार उसका श्वास रुकता हुआ सा नजर आता है, बड़ी तकलीफ के साथ वो श्वास लेता है। और ऐसा करने पर उसके भीतर प्राण वायु भी कम जाती है। ठीक है। जिसके कई लक्षण सामने आते हैं, जैसे जिस कमरे में जो व्यक्ति खर्राटा लेता है उसके साथ दूसरे बच्चे या दूसरे इंसान को सोने में तकलीफ होती है, सो नहीं सकता। बिल्कुल। आप दूसरा लक्षण आप एक सार्वजनिक स्थल पर भी देखेंगे कि ट्रेन में जब आप सफर करते हैं, आप सोए नहीं और आपके नीचे वाले जो पैसेंजर हैं और उन्होंने खर्राटे लेने शुरू कर दिए, तो आप सारी रात करवटे लेते रहेंगे, आपको नींद नहीं आएगी। बिल्कुल। तो खर्राटे की एक तो उसका बार बार श्वास लेने में उसको तकलीफ होती है, उसके भीतर प्राणिक ऊर्जा कम जाती है, इससे शरीर में कई बार ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। और यही कारण है कि वो गहरी नींद भी नहीं ले पाता। देशराज जी, खर्राटे क्या एक बीमारी है या एक आदत है? क्या है? नहीं, इसको आप दोष के रूप में देखेंगे, क्योंकि उसके श्वसन मार्ग रुकता है उस समय। और उसके कुछ लक्षण यह भी है कि जब प्राण वायु भीतर जाती है तो जब वो सो करके उठेगा तो वो एक सुस्ती सी महसूस करेगा अपने भीतर, या उसको शारीरिक कमजोरी भी महसूस होगी। कई बार उसका स्वभाव भी चिड़चिड़ा होने लगता है। ये कुछ लक्षण जो है ना, खर्राटे का दोष जिसके शरीर में होता है, ये पाए जाते हैं। देशराज जी, इसके कारण आप क्या देख रहे हैं कि खर्राटे के कारण हम कैसे समझे कि ये समस्या है? उसके श्वसन मार्ग का तंग होना, उसमें संक्रमण होना, या उसके आसपास कफ का जम जाना, ये इसका एक मुख्य कारण है। आयु का बढ़ना भी इसका एक कारण है। या जो लोग नशीले पदार्थ यूज करते हैं, जैसे मदिरा सेवन करना, या जो धूम्रपान का यूज करते हैं, उनको भी यह दोष आ सकता है। कई बार ये वंशानुगत भी होता है। अगर माता पिता को ये दोष रहा है तो बच्चों के अंदर भी ये दोष आ सकता है। देशराज जी, आपने कहा कि खर्राटे जो बीमारी है ये एक उम्र दराज व्यक्तियों का लक्षण है, जिनकी उम्र हो जाती है। तो क्या माना जाए युवावस्था या किशोरावस्था में ये समस्या नहीं होती? शुरू हो सकता है, लेकिन आप पाएंगे कि उस अवस्था में सामान्यतः ये दोष नहीं पाया जाता। बहुत खर्राटे की ऐसी आवाज आना जिससे कि उसको ज्यादा व्यवधान उत्पन्न नहीं होता और फिर भी प्राण वायु पूरी मिलती है। पर जैसे जैसे आयु बढ़ती चली जाएगी, खर्राटे का स्तर भी बढ़ता चला जाएगा। ठीक है देशराज जी, इसका उपचार आप कैसे देख रहे हैं? क्या योगासन के माध्यम से हम इस समस्या का, खर्राटे जैसी समस्या का कोई समाधान निकाल सकते हैं? शरीर में किसी भी तरह का दोष हो, जो व्यक्ति जीवन में योगाभ्यास को अपनाता है और नियमित साधना करता है, तो योग के अंदर ये शक्ति है कि वह शारीरिक दोषों को ठीक कर शारीरिक स्थिरता को देता है, मानसिक दोषों को ठीक कर मानसिक स्थिरता देता है, और जब वो आगे अध्यात्म के मार्ग पर चलना चाहते हैं तो अध्यात्म भी मिलता है। देशराज जी की ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण है कि यदि आप नियमित योगासन करें तो शरीर का कोई सी भी समस्या हो, आपकी कोई सी भी बीमारी हो, वो योगासन के माध्यम से आप उसका समाधान पा सकते हैं। देशराज जी, इसके आसन कौन कौन से हैं? इसमें विशुद्धि चक्र को प्रभावित करने वाले आसनों का मुख्यतः हमें
अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि जब व्यक्ति लेट जाता है पीठ के बल, तब उसको ज़्यादातर देर तक सोने से उसका ये श्वसन मार्ग तंग और संकीर्ण होता है। हमें ऐसे आसनों का अभ्यास करना चाहिए जिससे कि श्वसन मार्ग उसका खुला रहे और जब वह सोता है तो उसको इस परेशानी का सामना ना करना पड़े। आज हमारे साधक इसमें कुछ विशेष आसनों का अभ्यास करके दिखाएंगे, जिसमें कि हमारा कोण आसन है या भुजंग आसन है या मत्स्य आसन है या सिंह आसन है। ये 4 आसनों का विशेषता आज हमारे शिक्षक अभ्यास करके दिखाएंगे। तो खर्राटे की समस्या के समाधान के लिए ऐसे कौन कौन से आसन हैं जिनके जरिए हम इस समस्या से निजात पा सकते हैं? एक नजर डालते हैं आसनों पर। हम सर्वप्रथम कोण आसन का अभ्यास करेंगे। कोण आसन में जो गर्दन वाला भाग है और श्वसन मार्ग है वह विशेषतः प्रभाव में आता है, जिससे कि इस रोग को ठीक करने में काफ़ी मदद मिलती है। पर जिनको हर्निया की शिकायत है उनको यह आसन का अभ्यास नहीं करना चाहिए। कोण आसन के लिए एड़ी पंजे मिलाएं, पंजे ताने, दोनों हथेलियों में गैप हल्का कम कर दें। पश्चात हथेलियों पर और एड़ियों पर भार देते हुए शरीर वाले भाग को धीरे धीरे उठाना प्रारंभ करें। अंत में तलवे पूरी तरह धरती पर लग जाएं। गर्दन को इसमें ज्यादा से ज्यादा पीछे झुकाना है ताकि स्वर तंत्र और कंठ वाला भाग तथा मुख्य श्वसन मार्ग प्रभाव में आने से इस दोष को ठीक करने में हमें फायदा हो। जिनको यह दोष है उसको इस बात का ध्यान रखना है कि उन्हें गर्दन को पीछे की तरफ झुकाना है ताकि गले के आसपास की मांसपेशियां और श्वसन मार्ग, श्वसनिकाएं सब प्रभाव में आए। बहुत धीरे धीरे वापस आना प्रारंभ करें और बैठने की स्थिति में विश्राम करें। पश्चात भुजंग आसन का अभ्यास होगा। भुजंग आसन के लिए पेट के बल लेट जाएं। भुजंग आसन इस आसन को ठीक करने के लिए बहुत लाभकारी आसन है, क्योंकि इसमें भी हमारे फेफड़े, ब्रोंकिस और ट्रेकिया और गला विशेषतः प्रभाव में आता है। आइए हम भुजंग आसन देखेंगे किस प्रकार हमारे शिक्षक करके दिखाएंगे। भुजंग आसन, एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों बाजुओं को शरीर के साथ लेके जाएं, माथा धरती पर, दोनों बाजुओं को मोड़कर कोहनियों को पीछे से पीछे शरीर के साथ सटा दें। हथेलियों में कंधों जितना गैप हो, पंजों को तान दें, पिंडलियों को सख्त कर दें। पश्चात गर्दन को अधिक से अधिक पीछे की ओर मोड़ें। अब धीरे धीरे धड़ वाले भाग को श्वास भरते हुए उठाना प्रारंभ करें। अंत में हल्की सी कोहनियां भी उठ जाएं। पीछे से एड़ियों को मिला दें। बहुत बढ़िया। धीरे धीरे कोहनियों को धरती पर रखें। अब दोनों श्वासों को सामान्य रखें और बहुत धीरे धीरे वापस आना प्रारंभ करें। बाईं ओर शिथिल आसन में जाएं। श्वास को बिल्कुल सामान्य कर लें और शरीर को शिथिल कर दें। यह विश्राम की स्थिति है। योग में यह एक विशेष प्रावधान होता है कि हर आसन के बाद साधक को या शिक्षक को आराम जरूर करना चाहिए ताकि हम अगले आसन के लिए ऊर्जा को ग्रहण कर पाएं। पश्चात मत्स्य आसन का अभ्यास होगा। मत्स्य आसन भी जिनको खराटे का दोष रहता है, स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है, ऐसे रोगियों के लिए बहुत बढ़िया आसन है। मत्स्य आसन के लिए दाईं भुजा को सर की ओर लाते हुए पीठ के बल आ जाएं। दोनों एड़ी पंजे मिलाएं। लेटने की स्थिति में ही पद्मासन को लगा लें। दाईं टांग को मोड़ते हुए एड़ी बाईं ओर, बाईं टांग को मोड़ते हुए एड़ी को दाईं ओर मिलाकर दोनों पैरों के अंगूठों को पकड़ें, अपनी ओर खींचें पूरी तरह से और दोनों घुटनों को धरती पर लगा दें। पश्चात दोनों हथेलियों को कंधों के नीचे लाते हुए इस प्रकार पलट दें कि उंगलियों का रुख अंदर की ओर हो। धड़ वाले भाग को ऊपर उठाएं, गर्दन को मोड़ते हुए माथे वाले भाग के पास से धरती पर स्पर्श करवाएं। पश्चात दोनों हथेलियों से को आगे लाएं और दोनों पैरों के अंगूठों को पकड़ करके कोहनियों को धरती पर लगा दें और रीढ़ वाले भाग से पूरा सेतु बनाएं। जितना अधिक उठा सकते हैं उतना उठाएं। देखते हैं यहाँ पर हमारे फेफड़े फैल जाते हैं, हमारी श्वसन मार्ग के ऊपर
ब्रोंकिस के ऊपर, श्वसन तंत्र के ऊपर, हमारे जो कंठ वाला भाग है वह विशेषतः प्रभाव में आता है, जिससे कि इस रोग को ठीक करने में बहुत सहायता मिलती है। बहुत धीरे धीरे उसी प्रकार दोनों हथेलियों को कंधों के नीचे रखें, पश्चात गर्दन को सीधा करें पहले, और अब रीढ़ को भी धरती पर लगा दें। दोनों हथेलियों को नितंबों के नीचे रखें, कोहनियों का स्टैंड बनाते हुए धड़ को ऊपर उठाएं, घुटने धरती से स्पर्श नहीं होंगे, ऊपर उठे रहेंगे। गर्दन को धीरे धीरे दाईं ओर लेकर के जाएं, थोड़ी दाएं कंधे के ठीक ऊपर आ जाए। बहुत धीरे धीरे गर्दन को बाईं ओर लेकर के जाएं, ठोड़ी को बाएं कंधे के ऊपर लेकर के जाएं। बहुत सुंदर, वापस आ जाएं। इसी प्रकार क्लॉकवाइज घुमाएं, बहुत धीरे धीरे घुमाना है एक बार, और इसी प्रकार एक बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा दें। हमें सामान्यतः ये 3-3 बार घुमाना चाहिए। यहां पर एक एक बार करके दर्शकों को दिखाया जा रहा है। बहुत धीरे धीरे वापस आए और पद्मासन खोल करके विश्राम की स्थिति में आ जाएं। श्वासों को सामान्य कर लें, पश्चात एड़ी पंजे मिलाएं, दाएं करवट लेकर के कोहनी और हथेली का सहारा ले उठ बैठें। बैठने की स्थिति में विश्राम करें। अब सिंहासन हमारे शिक्षक करके दिखाएंगे। सिंहासन खराटे के रोगियों के लिए बहुत सुंदर आसन है। इसमें गले और श्वसन मार्ग के अंदर एक विशेष प्रकार का स्पंदन पैदा होता है, जिससे कि इस रोग को ठीक करने में काफी मदद मिलती है। हमारे शिक्षक यह आसन करके दिखाएंगे। सिंहासन के लिए सर्वप्रथम पद्मासन लगाइए, एड़ी पंजे मिलाएं, दाईं टांग को मोड़ें, एड़ी को बाईं ओर पेड़ों में स्थित कर दें, बाईं टांग को मोड़ें, एड़ी को दाईं ओर पेड़ों में स्थित करें। दोनों हथेलियों को काफी दूरी पर आगे की ओर रख दें। पलटते हुए हथेलियों का रुख अंदर की ओर रहेगा। कमर के निचले भाग को नीचे दबा दें, आंखें खोलें, दृष्टि नासिका पर लाएं, जीवा को बाहर निकालें, लंबा श्वास भरें, मधुर और लयबद्ध लंबी वाइब्रेशन के साथ श्वास को कंठ से बाहर निकालें। वापिस आए, गले की मसाज करेंगे। पहले दाएं भाग का ऊपर से नीचे, बायां भाग ऊपर से नीचे, पश्चात मध्य भाग। मसाज करने से वहां की मांसपेशियां, रक्त नलिकाएं, तंत्रिकाएं सभी प्रभाव में आने से भी इस रोग को ठीक करने में मदद मिलती है। सामान्य होकर के बैठें। ये तमाम सारे आसन जिनके ज़रिए आप खर्राटे जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं। दिशराज जी, ये बताइए कि ये आसन किन रोगियों के लिए निषेध कहे गए हैं जो शारीरिक रूप से अस्वस्थ हैं? इसमें पराक्रम जी, जो भुजंग आसन और मत्स्य आसन जो किया गया, उसमें अगर किसी को हर्निया की शिकायत है तो पेट वाले भाग पर एक आगे की ओर खिंचाव पड़ता है, तो वो इस आसन को ना करें, बाकी सब कर सकते हैं। ठीक है। अब बहुत ही महत्वपूर्ण बात प्राणायाम की। क्या प्राणायाम के माध्यम से हम खर्राटे की समस्या का कोई समाधान देख सकते हैं? क्या कहेंगे? हमारा जो गले वाला भाग है वह उदान प्राण के अधीन आता है जी। प्राणायाम में पूरे शरीर को अलग अलग प्राणों के हिसाब से योग के अंदर बांट करके देखा जाता है। वह प्राणायाम जो कि उदान प्राण को प्रभावित करने वाले प्राणायाम है, इस रोग को ठीक करने में बहुत प्रभावकारी साबित होंगे। आज हमारे शिक्षक एक विशेष प्राणायाम करके दिखाएंगे, उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम हमारे कंठ के दोषों के लिए, थायराइड ग्रंथि के लिए, पैराथायराइड ग्रंथि के लिए, एडिनाइड्स के लिए और टॉन्सिल्स के लिए, स्वर तंत्र के लिए और ट्रेकिया और ब्रोंकिस के लिए बहुत लाभकारी प्राणायाम है, क्योंकि इस प्राणायाम में एक विशेष प्रकार का स्पंदन पैदा होता है जो कि वहाँ के दोषों को ठीक करने में बहुत लाभकारी है।
ठीक है, शारीरिक बीमारियों के लिए प्राणायाम एक संजीवनी बूटी के समान है, तो खर्राटे की समस्या का समाधान हम प्राणायाम से कैसे कर सकते हैं? एक नजर डालते हैं प्राणायाम पर। उज्जयी प्राणायाम खर्राटे के रोगियों के लिए एक रामबाण का काम करता है। यदि वह प्रतिदिन इस प्राणायाम का अभ्यास करता है तो उसको बहुत तेजी से आराम आने लगता है। आइए हमारे शिक्षक उज्जयी प्राणायाम का अभ्यास करके दिखाएंगे। एड़ी पंजे मिलाएं, पंजे ताने, दोनों हाथ घुटनों पर, दाएं टांग को मोड़ें, एड़ी को पेड़ू में लगा दें, बाएं टांग मोड़ें, एड़ू को दाईं ओर से पेड़ू में लगाएं, एड़ियों में गैप कम से कम हो जाए, दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में रख लें, 3 उंगलियां मिली हुई, तर्जनी और अंगूठे की टिप्स आपस में मिल जाएं, शरीर एकदम सीधा और सामान्य हो, आंखें बंद करें, जीवा को मोड़ करके एक बार दिखाएंगे हमारे दर्शकों को किस प्रकार से मोड़ी जाती है। जीवा को मोड़ करके और ऊपर की ओर ऊपर वाले तालू में लगा दें, पेड़ू वाले भाग को हल्का सा पिचकाएं, कंठ की मांसपेशियों का भी संकोचन कर लें, नासिका से श्वास को खर्राटे के साथ भरना और खर्राटे के साथ छोड़ना। शुरू करें। धीरे धीरे वापिस आएं, श्वासों को सामान्य कर लें, तो देखा आपने, उज्जाई प्राणायाम के जरिए खर्राटे की समस्या का समाधान आप और हम मिलकर कर सकते हैं। देशराज जी, शुद्धि क्रिया के लिए क्या कहेंगे? शुद्धि क्रियाओं से पहले उज्जयी प्राणायाम के बारे में हम एक बात कहना चाहेंगे कि जब रोगी इस रोग से पीड़ित होता है खर्राटे के, तो आप देखेंगे उसके खर्राटे डरावने होते हैं। उज्जयी प्राणायाम में भी खर्राटा है जी, इसमें मधुरता है, उसमें लयबद्धता नहीं, इसमें लयबद्धता है, उसमें लंबाई नहीं, इसमें लंबाई है, उसमें श्वास भरते हुए होता है, इसमें श्वास भरते और निकालते हुए होता है। वह रोग है, यह रोग का उपचार है। बिल्कुल, ये बात मेरे मन में उस समय भी आई थी जब आप ये प्राणायाम कर रहे थे। हाँ। जिसका जब चल रहा था, हमारे योग शिक्षक बता रहे थे करके कि ठीक वैसे ही जैसे हम निद्रा में खर्राटे लेते हैं, वैसे ही आप योग कराते समय खर्राटे का उपयोग कर रहे हैं। तो जैसे लोहा लोहे को काटता है, ठीक वैसे ही क्या यही प्रक्रिया खर्राटे करते करते उससे हम निकल सकते हैं? जब इसमें हम ये वाइब्रेशन स्मूथ और लयबद्धता संगीत की तरह करते हैं, तो उसमें आपके प्राण का प्रवाह अच्छा बनता है और जो रास्ते हमारे ब्लॉक होते हैं वो खुलते हैं और हमारी जो श्वसन मार्ग है वो लचीला बनता है। जब लचीला बनता है तो सोते समय उसका रास्ता तंग नहीं होगा और वायु का आवागमन सुंदर होगा और वह इस रोग से बाहर आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमने देखा कि जब निद्रा में होता है इंसान, तब वो गहरी निद्रा में होता है तो वो खर्राटे लेता है। ठीक है, मैं अपने व्यक्तिगत अनुभव से बता रहा हूँ, यदि आप उस व्यक्ति को उठाएंगे कि भाई साहब आप खर्राटे मत लीजिए, उस समय वो उठ जाएंगे। ठीक है, फिर वो जब सोएंगे थोड़े समय के लिए बंद रहेगा, लेकिन फिर से शुरू हो जाएंगे। वो मजबूरी है, क्योंकि रास्ता तंग हो गया, हवा वहां से टकरा करके आएगी, वाइब्रेशन होगी, वाइब्रेशन टिश्यू से टकराएगा, टिश्यू से आवाज, हवा की और टिश्यू आपस में टकरा करके आवाज निकालती है और वो स्नोरिंग की प्रॉब्लम। ठीक है देशराज जी, बहुत संक्षेप में शुद्धि क्रिया के साथ में भोजन और अन्य सुझाव। शुद्धि क्रियाओं की बात मैं इन रोगियों के लिए स्पेशल ये कहना चाहूंगा कि रात्रि में 2-2 बूंद बादाम रोगन की नासिका में डालें और सुबह वो खाली पेट जब पेस्ट वगैरह ब्रश वगैरह करते हैं तो उस समय ये आजकल एक कैथेडर रबड़ की नेति शुरू हो चुकी है, बाजार में इजीली अवेलेबल है और 2-4 रुपए की आइटम है, ज़्यादा महंगी नहीं है, ये हद से हद 5 रुपए की बाजार में मिल जाती होगी। तो इसे आप
पहली 2 उंगली और अंगूठे से इस प्रकार पकड़ना है। इस पे कोई भी आपको लुब्रिकेंट लगाने की आवश्यकता नहीं है। और नासिका की जो मध्य वाली आपकी ये जो हड्डी है, इसके पास से धीरे धीरे केवल ये उंगली की लंबाई जितनी, लगभग कोई 2.5 इंच के आसपास अगर अंदर जाएगी तो इसका ऊपर वाला हिस्सा गले में टच होगा। ये पहली 2 उंगलियां जिसकी नाखून ना बड़े हुए हों, तो आप गले में इस प्रकार से इसको पकड़ेंगे और पकड़ करके धीरे धीरे गले से निकालेंगे और 3, 4, 5 दफा इसको आगे पीछे करते और मुख से बाहर निकाल देंगे। और राय यह दी जाती है कि प्रत्यक्ष पर्सनली पहली बार स्वयं कभी करना नहीं चाहिए, हमेशा निपुण शिक्षक की देखरेख में। इसे सीखने के बाद जो व्यक्ति हमेशा इसको अपने जीवन का हिस्सा बना ले तो गले का कोई भी दोष, खराटा ही नहीं, गले का कोई भी दोष और कफ के सारे दोष अकेली ये नेति ठीक करने की क्षमता रखती है। कभी भी आपको दवाइयां खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पर फिर भी इस बात पर आप एक महत्वपूर्ण तरीके से ध्यान दीजिएगा कि अकेले या बगैर अनुभव के आपको रबर नेति का इस्तेमाल नहीं करना है। किसी योग शिक्षक के सामने आप पहले शुरुआत करें, उसके बाद जब आप इसके आदी हो जाएं तो आप इसका नियमित रूप से आप प्रयोग कर सकते हैं। जसराज जी, भोजन और अन्य सुझाव क्या कहें? हाँ, इसमें एक बात का जरूर विशेष ध्यान रखना है कि रात्रि में सोने के बाद उन्हें क्या करना है कि सोने से पहले जो शाम वाला भोजन है वो 7 बजे तक कर लेना चाहिए। कफ वर्धक भोजन नहीं करना चाहिए, जैसे उड़द की दाल है, केला है, दही है, चावल है, फ्रिज में रखी चीजें हैं, इनसे ऐसे व्यक्ति को बचना चाहिए। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। जहां तक अलग विशेष अन्य सुझावों की बात है, एक गले की मालिश उनको अवश्य करते रहना चाहिए। गुटखा, तंबाकू, मदिरा और आपको धूम्रपान का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर शुद्ध देसी गाय का घी मिल जाए तो अगर 2-2 बूंद वह, अगर वो नहीं मिलती तो बादाम रोगन वो डालें जी, तो काफी अच्छा लगेगा। गले की मालिश की आपने बात कही, तो उसकी मालिश के लिए कोई किसी तेल की जरूरत या कैसे मालिश? अगर आप उस समय शुद्ध देसी घी अगर आप उसके लिए भी यूज करेंगे तो बहुत बढ़िया है। पहले वो दाएं भाग को ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ करें, फिर वो बाएं भाग को ऊपर से नीचे की तरफ करें और फिर ये मध्य भाग को करें। ठीक है, तो मैं समझता हूं कि जितना अच्छा इलाज योग के अंदर इस रोग का है, बाकी कहीं इसका इलाज नहीं है। बिल्कुल, ये समस्या बहुत आम है और बहुत सारे लोग इस समस्या की वजह से पीड़ित और परेशान भी रहते हैं। तो देशराज जी, इस महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो योग निरोग में आज हमने बात की खर्राटे की। खर्राटे एक ऐसी समस्या जिससे हर आम इंसान जिसका सामना करता है। इन योगासनों को अपना करके, इन आसनों के माध्यम से हम उम्मीद करते हैं कि खर्राटे की समस्या से आपको निजात मिलेगा। आप इन योगासनों को अपना करके खुद भी अच्छी नींद ले पाएंगे और दूसरों को भी अच्छी नींद दे पाएंगे। ये कार्यक्रम आपको कैसा लगा, इसकी तमाम सारी जानकारी आप हमें अपने टीवी स्क्रीन पर आ रहे इस पते पर भेज सकते हैं। आप हमें पत्र लिख सकते हैं। योग निरोग लोकसभा टेलीविजन, FB 116, पार्लियामेंट लाइब्रेरी बिल्डिंग, पार्लियामेंट हाउस, नई दिल्ली 11001। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं yognirog.lstv@gmail.com। हम पूरी उम्मीद करते हैं कि यह कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा और तमाम सारे दर्शक जो खर्राटे की समस्या से पीड़ित हैं उन्हें इस समस्या से इसका स्थायी समाधान मिलेगा। ध्यान रखिए, योग रहिए और योग करिए और निरोग रहिए। लोकसभा टीवी की इस विशेष प्रस्तुति में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।